अब कोई नहीं सहायक ऋषि नारद ने जब जान लिया भगवान के अलावा मेरा कोई नहीं है। भगवान का ध्यान किया नारद ने तब भगवान सामने आ गए। भगवान आ गए। बोलो नारद क्या चाहिए? बोले प्रभु मुझे कुछ नहीं चाहिए, धन नहीं चाहिए, दौलत नहीं चाहिए, रहने के लिए मकान नहीं चाहिए। बोले प्रभु देना चाहती हो तो एक चीज दे दो। प्रभु आज वो काम कर दीजिए जो मेरे हित में है। भगवान बोले नारद तुम जो मांगोगे वही देंगे। क्या? हाँ मांगो। बोले प्रभु मुझे कुछ नहीं चाहिए, दुनिया की कोई भी चीज नहीं चाहिए, लेकिन प्रभु चाहिए तो एक चीज दे दो। क्या? बोले प्रभु मुझे सुंदर बना दीजिए और इतना सुंदर बना दीजिए जो मेरी तरफ देखे वो देखता ही रह जाए। भगवान ने कहा कोई बात नहीं नारद, तुम सुंदर की बात कर रहे हो, हम तुम्हें सुंदर बना रहे हैं। भगवान ने नारद को सुंदर बना दिया, बहुत सुंदर, लेकिन शरीर तो सुंदर बना दिया लेकिन चेहरा बंदर का लगा दिया। अब तो नारद शरीर देख देख करके बड़े खुश, शरीर को देखते हैं बड़े खुश होते हैं। शादी होगी अब तो कोई रोक ही नहीं सकता है, मैं तो बहुत सुंदर है। अब जैसे ही वो लड़की देखेगी तो आ जाएगी, सब पकड़ेंगे मुझे, लेकिन हम शादी करेंगे विश्व मोहिनी के साथ में, और शादी करने के बाद दुनिया की बाधाओं से हम बहुत दूर रहेंगे, किसी से बात भी नहीं करेंगे और विश्व मोहिनी को लेकर के धीरे से निकल आएंगे। नारद बड़े प्रसन्न है शरीर देख देख करके, दिल में भारी मगन भये ऋषि नारद भेज बड़े अगारी। अब देख के लोग तारीफ करें, ऋषि नारद लगे रहे सुंदर भारी। अब विश्व मोहिनी देखेगी मेरे दे गले जयमाला डाली। अब देख के लोग तारीफ करें ऋषि नारद की अति सुंदर नारी। अब तो नारद अपने मन में विचार करते चले जा रहे हैं, अब तो मैं बहुत सुंदर हो गया हूँ। अब तो जैसे ही वो लड़की देखेगी बाकर के जयमाला डाल देगी और मैं शादी करके धीमे से निकल आएंगे। पहुंच गए वहां जहां स्वयंवर हो रहा है, जाने जने जयासन बैठे राजा, जहां स्वयंवर हो रहा है दूर दूर से राजा आए हैं बैठे स्वयंवर में। वहीं आकर के नारद बैठ गए, लेकिन जैसे ही नारद बैठे वहां शंकर जी के दो गण घूम रहे थे। उन्होंने जैसे ही नारद को देखा तो उन्होंने कह दिया नारद आज तो तुम बड़े सुंदर लग रहे हैं। अब तो नारद को खुशी का ठिकाना नहीं, शादी तो होगी, लोग मेरी प्रशंसा कर रहे हैं,
मैं इतना सुंदर। अब तो जैसे ही विश्व मोहिनी चली जयमाला लेकर के, जैसे ही लड़की जयमाला लेकर के आई, नारद सबसे आगे बैठे गए। जैसे ही विश्व मोहिनी पास में आई तो नारद की तरफ देखा भी नहीं, आगे बढ़ी गई। नारद सोचने ले लगता है इसने देख नहीं पाया, तो नारद वहां से उठे और आगे बैठे गए। लेकिन विश्व मोहिनी ने फिर भी नहीं देखा। नारद वहां से भी आगे बढ़े, वहां बैठ गए। लेकिन एक नजर विश्व मोहिनी ने डाली, उसके बाद तो देखा ही नहीं। भगवान जहां राजा के रूप में बैठे थे, विश्व मोहिनी चली और जहां भगवान राजा के रूप में बैठे थे जाकर के जयमाला डाली। और जो जयमाला डाली, अब तो नारद को क्रोध आ गया। कहने लगे पागल है ये लड़की, बिल्कुल अज्ञान है ये लड़की, बिल्कुल अज्ञान है ये लड़की, ऐसे रूप की पहचान ही नहीं है, ये पागल है ये लड़की। सुंदर तो है लेकिन सुंदर विचार नहीं है, ये यही नहीं जानती इतने लोगों में सुंदर कौन है। अरे हमें देखो, हमारी तंदुरुस्ती को देखो, अरे मोती और क्या देख रहे हो। इस लड़की से कहो जयमाला हमारे डाले, शादी हम करेंगे। जहां नारद खड़े होकर के चिल्ला रहे हैं, वहां पर शंकर जी के गढ़ आ गई। कहने लगे नारद क्या चिल्ला रहे हो, क्या चिल्ला रहे हो। बोले चिल्ला काय के लिए रहे, इसलिए चिल्ला रहे हैं, इतने लोगों में मैं सुंदर है, ऐसे लड़की ने मुझे जयमाला नहीं डाली, ऐसे लड़की के पीछे मुझे खाना नहीं अच्छा लगा, पीना नहीं अच्छा लगा, संसार की कोई भी चीज अच्छी नहीं लगी। और इस लड़की ने दूसरे के जयमाला डाल दी। गढ़ कहने लगे नारद तुमने चेहरा देखा है, अपना चेहरा देखा है, जो शादी करने के लिए चले आए। जो ठहरे हुए पानी में जाकर के झांक के देखा तो बंदर जैसा चेहरा निहार करके नारद को और ज्यादा क्रोध आ गया। बीड़ा उठाया, फेंक दिया। सोचने लगे आज हम भगवान को ही श्राप देंगे। जिंदगी में पहली बार शादी करने का विचार बनाया, वो भगवान ने शादी नहीं होने दी। आज हम भगवान को ही श्राप देंगे। नारद उठे, चल देते हैं। रास्ता में जा रहे हैं नारद, देखा है नारद से उधर से भगवान चले आ रहे हैं। एक तरफ लक्ष्मी है, एक तरफ विश्व मोहिनी है। भगवान ने नारद से पूछ लिया नारद कहां जा रहे हो। नारद बोले ही नहीं। नारद मैंने तुमसे ही कहा कहां जा रहे हो। नारद बोले कहीं नहीं जा रहा हूं, तुम्हारे पे जा रहा था। क्यों प्रभु, जिंदगी में पहली बार मैंने शादी करने का विचार बनाया, वो शादी तुमने नहीं होनी थी। और तुम्हारे बारे में तो मैं जानते, समुद्र का मंथन हुआ, देवताओं ने राक्षसों में लड़ाई करवाई, वो किन्नी करवाई तुमने। समुद्र का मंथन हुआ, कौतक मणि निकली, उसे तुम लेके भाग गए। जहर निकला, वो भोले बाबा को पिला दिया, शराब पिला दी राक्षसों को, अमृत देवता को पिला दिया। तुम्हारे बारे में तो हम जानते हैं। लक्ष्मी जी निकली, उन्हें तुम ले गए। लेकिन प्रभु तुम्हारे बारे में तो मैं जानती हूँ। तुम्हें कभी किसी का घर बसते हुए अच्छा नहीं लगा प्रभु, मैं जानते हैं तुम्हारे बारे में।
तुमसे कोई क्या कह सकता है। लेकिन प्रभु तुम इस लड़की को ले जा रहे हो तो ले जाओ, मैं श्राप देता हूं तुम्हें। इस लड़की के पीछे मुझे दुनिया की कोई भी चीज अच्छी नहीं लगी, खाना नहीं अच्छा लगा, पीना नहीं अच्छा लगा, रात की नींद उड़ गई। लेकिन ले जा रहे हो तो ले जाओ, मैं प्रभु तुम्हें श्राप देता हूं। ऐसी विश्व मोहिनी के पीछे तुम्हें वन वन में भटकना पड़ेगा। ये नारद ने श्राप दिया था, तो वही विश्व मोहिनी जाकर के सीता बनी। तब भगवान को वन वन में घूमना पड़ा, पशु पक्षियों से पूछना पड़ा, क्या तुमने मेरी सीता को देखा है? नारद ने भोले बाबा के गढ़ों को भी श्राप दे दिया था। मूर्खो, तब से तुम मेरी मजाक बना रहे थे, तुमने पहले क्यों नहीं बताया कि मेरा चेहरा बंदर का है, तो मैं उसी समय लौट जाता। लेकिन तुमने मेरी बड़े दरबार में अपमान कराया है, तो मैं तुम्हें भी श्राप देता हूं कि तुम दोनों राक्षस बनोगे। वही रावण और कुंभकर्ण बने। तो भगवान की जन्म के कई प्रमाण हैं, एक नहीं कई प्रमाण हैं। तो